तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे किया कैरेंस का जो ये डैश कैम है, इसमें जो है ऑडियो प्रॉब्लम कई लोगों को हो रही है। मतलब इसमें जो भी वीडियो रिकॉर्ड होता है तो उसमें ऑडियो नहीं आ रही है। अब पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि भाई आपको क्या करना है, मोबाइल में डाउनलोड करना है जो भी वीडियो इसमें जो है आपके डाउनलोड होते हैं, तो उससे जो है आपको सबसे पहले मोबाइल में ले लेना है। मोबाइल में लेने के बाद वो वीडियो में जो है आपको ऑडियो वगैरह सब सुनाई देगा। अब इसको कैसे कनेक्ट करना होता है मोबाइल से, वो मैं सब पहले वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आप नए हों तो जो है मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो, या फिर मैं उसकी लिंक भी दे दूँगा। तो भाई क्या करना है कि जो भी वीडियो है आपने क्या करा, मोबाइल में जो है उसको जो है डाउनलोड कर लिया। फिर उसके बाद जो भी ऑडियो वगैरह है सुनाई देगी। लेकिन अब कई लोग ये भी बोल रहे हैं कि भाई ऑडियो हमने मोबाइल में डाउनलोड भी कर लिए, फिर भी ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है जो भी वीडियो था इसमें। तो अब हमको क्या करना है, तो उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है मैं आज आपको बताऊंगा। तो इधर मैं इग्निशन ऑन कर लेता हूं, जिसमें कि भाई ये डैश कैम ऑन हो जाए। इधर वॉल्यूम वगैरह कम कर देता हूं। अब देखिए, अब ये आपका डैश कैम चालू हो गया। जैसे हम इग्निशन ऑन करेंगे तो ये क्या होगा दोस्तों, डैश कैम ऑन हो जाएगा। अब इसमें एक आपको सेटिंग चेक करनी है। अगर वो सेटिंग गड़बड़ है तो आपका वीडियो में जो ऑडियो होता है वो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो अभी क्या करना है आपको, ये देखिए इधर इसकी मेनू ऑप्शन में जाना है। अब ये देखिए, अब इधर क्या है कि ये देखिए ऑन लिखा है, ये माइक ऑन है ना। ये हो सकता है कि आपके डैश कैम में ऑफ हो, तो इसको एक बार आप भाई चेक कर लो, इसको ऑन होना चाहिए। ये देखिए, तो दोस्तों आपने ये ऑन कर दिया। तो दोस्तों ये चीज़ आप देख लेना। अब एक चीज़ और दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो है इसकी जो मतलब जो भी वीडियो रहता है मोबाइल में डाउनलोड करके उसकी ऑडियो सुन सकते हैं, लेकिन इसमें भी ऑडियो सुन सकते हैं। लेकिन इसमें दिक्कत क्या हो रही थी कि इसमें ऑडियो इतनी धीरे आता है कि हमको सुनाई नहीं देता है। ये एक चीज़ है, इसमें भी ऑडियो सुनाई देता है। तो इधर ये देखिए दोस्तों, ये है ना, इसको हाई करना है, ये वॉल्यूम को हाई करना है। ये ऑफ म्यूट हो जाएगा, ये कम, ये नॉर्मल, और ये हाई। अब देखिए हाई हो गया। अब इसमें भी आवाज़ आएगी, ऐसा नहीं कि इसमें आवाज़ नहीं आएगी। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि इसमें आवाज़ नहीं आती, लेकिन आती है दोस्तों। ये वॉल्यूम बहुत लो रहता है तो सुनाई नहीं देती, इसका स्पीकर इतना पावरफुल नहीं है। तो कोई भी हम फाइल जो है इधर हम प्ले करके देखते हैं। देखिए आपको हल्की हल्की शायद आवाज़ सुनाई दे रही होगी, तो उसमें बहुत धीरे आवाज़ आती है, तो उसके लिए जो है आप उस वॉल्यूम को हाई कर लेना। तो इसमें भी आपको ऑडियो सुनाई देगा। लेकिन सबसे बेस्ट तरीका होता है दोस्तों कि आप मोबाइल में उसको डाउनलोड करके वीडियो जो है मतलब बढ़िया से उसमें ऑडियो सुनाई देगा। तो दोस्तों ये था, तो मैंने आज आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर दिया है। ऑडियो क्यों रिकॉर्ड नहीं हो रही है, इसका जो भी फंक्शन वगैरह उसके बारे में मैंने बता दिया है, तो ये आप चेक कर लेना। तो दोस्तों इधर वीडियो ख़त्म होता है, और इस टाइप से बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ। अगर ये जो किया कैरेंस का डैश कैम है, इससे संबंधित कोई भी वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कुछ टाइप से बहुत सारे वीडियो मैं जो है बनाऊँगा और बनाते भी रहता हूँ। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।